हाय गाइस एंड वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल क्रेजी ट्रिक अड्डा। दोस्तों आज मैं आरआरबी गुवाहाटी 2014 के जी के क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करूंगा, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे आरआरबी गुवाहाटी जीके के 2014 क्वेश्चन पेपर को। ठीक है, पहला क्वेश्चन है 10 डिग्री चैनल डैश को पृथक करता है। 10 डिग्री चैनल लघु अंडमान एवं कार निकोबार को पृथक करता है। दूसरा क्वेश्चन है KIIT, जिसको किटू यूनिवर्सिटी भी बोलते हैं, KIIT विश्वविद्यालय डैश में स्थित है। KIIT विश्वविद्यालय भुवनेश्वर में स्थित है। तीसरा क्वेश्चन है वन लाइफ इज नॉट इनफ डैश की आत्मकथा की शीर्षक है। वन लाइफ इज नॉट इनफ के नटवर सिंह की आत्मकथा की शीर्षक है। का क्वेश्चन है महात्मा गांधी ने केवल एक बार डैश ईस्वी में कांग्रेस के बेलगांव कर्नाटक वार्षिक सम्मेलन की अध्यक्षता की। महात्मा गांधी ने केवल एक बार 1924 ईस्वी में कांग्रेस के बेलगांव कर्नाटक वार्षिक सम्मेलन की अध्यक्षता की थी। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन है भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय डैश था। भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो था। छठा क्वेश्चन है हिंदू रूपरेखा पर निर्मित जहांगीर महल डैश के अंदर स्थित है। हिंदू रूपरेखा पर निर्मित जहांगीर महल आगरा के किला के अंदर निर्मित है। सातवां क्वेश्चन है रावी नदी का वैदिक नाम डैश है। रावी नदी का वैदिक नाम परुष्णी है। आठवां क्वेश्चन है फ्रियोन का उपयोग डैश के रूप में किया जाता है। फ्रियोन का उपयोग प्रशीतक के रूप में किया जाता है। ठीक है, नौवां क्वेश्चन है एवोगाड्रो संख्या का मान डैश होता है। एवोगाड्रो संख्या का मान 6.023 × 10⁻23 होता है। 10वां क्वेश्चन है आवृत्ति का ऐसा ही मात्रक डैश होता है। आवृत्ति का ऐसा ही मात्रक हर्ट्ज होता है। ठीक है, 11वां क्वेश्चन है फैराड डैश की इकाई है। फैराड धारिता की इकाई है। 12वां क्वेश्चन है साबुन से चिकनाई डैश द्वारा हटाई जाती है। साबुन से चिकनाई स्कंदन द्वारा हटाई जाती है। अब आपका 13वां क्वेश्चन है आटाकामा मरुस्थल डैश में स्थित है। आटाकामा मरुस्थल दक्षिण अमेरिका में स्थित है। ठीक है, 14वां क्वेश्चन है अमृतसर की संधि डैश के बीच हुई थी। अमृतसर की संधि महाराजा रंजीत सिंह और लॉर्ड मिंटो के बीच हुई थी। 15वां क्वेश्चन है भारतीय राज्य डैश में को देवभूमि के नाम से जाना जाता है। भारतीय राज्य उत्तराखंड को देवभूमि के नाम से जाना जाता है। ठीक है।